तमिलनाडु की फार्मा कंपनी श्रेसन के मालिक एस रंगनाथन को आखिरकार पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। ये वही कंपनी है जिसने कोल्ड्रिफ्ट नाम का खांसी सिरप बनाया था, जिससे मध्य प्रदेश और राजस्थान में 19 बच्चों की मौत हो चुकी है। छिंदवाड़ा पुलिस ने बताया कि रंगनाथन को चेन्नई से गिरफ्तार कर अदालत में पेश किया जाएगा और फिर ट्रांजिट रिमांड मिलने के बाद उन्हें मध्य प्रदेश लाया जाएगा। जांच में पाया गया कि इस सिरप में डाइथिलिन ग्लाइकॉल यानी DEG नाम का जहरीला केमिकल मिला हुआ था, जो बहुत कम मात्रा में भी जानलेवा साबित होता है। इस सिरप से बच्चों को किडनी इन्फेक्शन हुआ और कई की मौत हो गई। स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला ने बताया कि राज्य में अब तक 20 बच्चों की मौत हो चुकी है और कई इलाज करा रहे हैं। इसके बाद देश के कई राज्यों में इस सिरप की बिक्री पर बैन लगा दिया है। फूड सेफ्टी विभाग ने भी पुष्टि की है कि कंपनी के सैंपल अडल्ट्रेटेड यानी मिलावटी पाए गए हैं। सरकार ने कंपनी को तुरंत प्रोडक्शन रोकने का आदेश दे दिया है।